अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपको कोरमे में डाले जाने वाली प्याज को फ्राई करने का तरीका बता रही हूँ। उसके लिए मैंने ये 4 बड़ी प्याज ले ली हैं और इनको मैंने ऐसे बिल्कुल फाइन बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और चॉप करने के बाद मैंने इन्हें थोड़ी देर पंखे में रख दिया था हवा लगाने के लिए, जिससे कि इनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, थोड़ा पानी इनका सूख जाए, तो जिससे कि हमें फ्राई करने में आसानी रहेगी, थोड़ा जल्दी फ्राई हो जाएंगी। तो मेरा तेल भी गर्म हो रहा है, मैंने रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो मैं इनको फ्राई करना शुरू करती हूँ। तेल गर्म हो रहा है और मैं इसमें ये प्याज डाल देती हूँ। फ्लेम हमें हाई रखनी है, स्लो नहीं करनी, हाई फ्लेम पर ही इसको हमें तलना है। इसको हमें गोल्डन ब्राउन तलना है और बिल्कुल भी इस पे से हमें अपना फोकस नहीं हटाना है। इसको बिल्कुल लगातार हमें चलाते रहना है, वरना अगर हम ज़रा सा भी इसको छोड़ देंगे तो प्याज हमारी जल जाएगी। और अगर प्याज जल गई या इसका थोड़ा भी कलर डार्क हो गया तो फिर कोरमा हमारा अच्छा नहीं बनता। ये कोरमे का कलर भी डार्क आता है और उसका टेस्ट भी कड़वा हो जाता है कोरमे का। तो हमें इसमें से बिल्कुल भी फोकस नहीं खोना है और इसको हम चलाते रहेंगे, लगातार चलाते ही रहेंगे। अगर हम थोड़ा सा भी छोड़ देंगे तो किनारे से प्याज फ्राई होना शुरू हो जाएगी और बीच की कच्ची रह जाएगी। तो अभी हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। प्याज में भी फ्राई हो रही है। प्याज में आप हल्का सा सॉल्ट डाल दीजिए, 1 चुटकी, तो उससे प्याज जल्दी फ्राई हो जाती है। प्याज का पानी जल्दी निकल आता है, तो फ्राई होने में उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो मैंने 1 चुटकी सॉल्ट डाल दिया है इसमें और मैं इसको लगातार अभी चलाती रहूँगी। प्याज को लगातार चलाते हुए मुझे 10 मिनट हो गए हैं। मैंने बिल्कुल प्याज पे से अपना फोकस नहीं हटाया और अब प्याज मेरी बस गोल्डन ब्राउन होने ही वाली है। मैं इसको जल्दी से निकाल लूँगी। देखिए मेरी प्याज गोल्डन होने ही वाली है। मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ कर दी और मैं प्याज को निकाल लेती हूँ। प्याज गोल्डन हो गई है। तेल इसका निचोड़ दीजिए साइड में करके और फिर इसको आप निकाल लीजिए। प्याज को फ्राई होने के बाद हमें इसको ऐसे खोल देना चाहिए, जिससे कि इसका जो पकने का प्रोसेस है वो रुक जाए, क्योंकि तेल गर्म होता है। अगर ये इकट्ठी रहेगी तो फिर ये गर्म तेल की वजह से पकती रहती है। इसको जल्दी जल्दी हमें ऐसे खोल देना चाहिए, जिससे कि जल्दी से ठंडी हो जाए और कुरकुरी हो जाए। ये कोरमे की प्याज मेरी रेडी है। इसको आप बस ऐसे हाथ से खोल दीजिए, हल्के हल्के खोलते रहिए, ठंडा होने के लिए रख दीजिए। और इसमें मैंने जो नमक मिलाया था वो अगर आपको तभी इसको यूज़ करनी है तो आप नमक मिलाइए, और अगर आपको इसको रखनी है फ्रिज में रखकर इस्तेमाल करनी है तो फिर आप नमक मत मिलाइए, क्योंकि नमक से फिर ये सील जाती है। तो इसको आप मिक्सी में पीसकर भी कोरमे में यूज़ कर सकते हैं, और ऐसे साबुत जब ये कुरकुरी हो जाएगी तो हाथ से ऐसे क्रश कर लीजिए। ये हाथ से ही क्रश हो जाएगी, तब क्रश करके आप डाल दीजिए इसको। तो उम्मीद है आपको मेरा ये तरीका पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।